अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं कमर ख़ान। पैरट इंफॉर्मेशन चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूं। आज आपको थोड़ा सा रा पैरट के बारे में आपको बताऊंगा, जिसको आम रूटीन में जो हम रा कहते हैं, अलेक्जेंड्राइन कहते हैं और इसको कश्मीरी भी कहते हैं। मेरे पास माशाल्लाह से ये दो पेयर हैं रा के, दोनों ही टेम्ड हैं। इनमें ये जो फीमेल है ये वाइल्ड है, ठीक है, और जो मेल है ये सेमी टेम है, यानी कि घर के ही है लेकिन टेम है, हैंड टेम नहीं है। तो इसके बारे में बताएंगे। ये रिंग नेक की फैमिली में ये भी आता है और माशाल्लाह ये जो आम ग्रीन रिंग नेक होता है, जो आम हम घर में पेट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, बोलने वाला तोता जिसको कहते हैं, ये उससे साइज़ में थोड़ा सा बड़ा होता है। और इसके जो है जो शोल्डर होते हैं इनमें डिफरेंट ये है कि एक तो साइज़ इसका बड़ा होता है और इसके जो शोल्डर होते हैं वो रेड होते हैं। ये देख रहे हैं आप, अगर मैं आपको दिखा सकूँ तो माशाल्लाह से आप देख रहे होंगे कि इसके जो शोल्डर होते हैं वो रेड होते हैं। ये देखें, फीमेल के भी और मेल के भी। और जो मेल होता है उसकी ब्लैक और रेड कलर की अपना नेक पे रिंग होती है, जिस वजह से इनको रिंग नेक कहते हैं। तो ये जो फीमेल होती है, फीमेल के शोल्डर रेड होते हैं लेकिन उसका जो है रिंग, वो रिंग नहीं आती। देख रहे हैं कि ये अपना बॉक्स में चली गई है। और व्यूअर इंशाल्लाह आपको ये मैं बताता जाऊंगा इनके साथ साथ कि इनकी डाइट क्या होती है, इनकी बीमारी और इनके लिए कौन से फूड होते हैं, कौन से ऐसे आइटम होते हैं जिनसे अवॉइड करना चाहिए, वो इनको खाने के लिए नहीं देना चाहिए, वो इनके लिए पॉइजनस के तो अपना जहर होती है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, फ्रूट में आपको इनकी डिटेल बताऊंगा। और जो मिक्स सीड होता है, इनके मल्टीविटामिन्स या विटामिन्स देने चाहिए नहीं देने चाहिए, या ज़्यादा डाइट कौन से रखनी चाहिए, फ्रूट्स में ये क्या पसंद करते हैं। और ये बहुत अच्छा परिंदा है जो घर में एज ए पेट इस्तेमाल होता है। और व्यूअर्स इनके केज का साइज़ क्या होना चाहिए, इनको माहौल कैसा देना चाहिए, इनकी बॉक्स की सेटिंग या स्टिक्स है, स्टिक्स कैसी होनी चाहिए, तो मैं ये एक एक करके आपको पूरी डिटेल से यह वीडियो बनाकर आपको सेंड करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट ये होगी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को करेंगे, क्लिक करेंगे, लाइक और शेयर करें आपको, ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आपको फौरी तौर पर मिलती रहे और आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और व्यूअर से रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक सारी देखा करें। ठीक है व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।